हेलो वेलकम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम CBSE रिक्रूटमेंट 2019 जिसमें जूनियर असिस्टेंट पोस्ट थी, जिसका एग्ज़ाम जनवरी मंथ में हो चुका है 3 शिफ्टों में। आज की इस वीडियो में हम इसकी अटेंडेंस और टाइपिंग टेस्ट स्कीम जो कि हमने RTI के थ्रू मंगाई है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और टाइपिंग स्पीड कैसे काउंट होगी और इसकी एक्यूरेसी कैसे काउंट होगी वो भी हम देखेंगे। तो अटेंडेंस में इसमें 3 शिफ्टों में एग्ज़ाम हुआ था। तो फर्स्ट शिफ्ट में इसके कैंडिडेट अपीयर्ड हुए हैं 57,827। सेकंड शिफ्ट में 60,972। थर्ड शिफ्ट में जो कि 30 जैन की फर्स्ट शिफ्ट थी वो उसमें 58,054 कैंडिडेट अपीयर्ड हुए हैं एग्ज़ाम में। अब हम इसके RTI जो कि टाइपिंग टेस्ट को लेके थी उसके बारे में पॉइंट्स में देखेंगे क्या क्या पूछा था। पहला पॉइंट्स में पूछा था कि स्पेस काउंट होगा या नहीं होगा, तो इन्होंने पेज 1 पे मेंशन किया इसके बारे में, वो भी हम देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन था कि स्किल टेस्ट जो पेपर टू स्क्रीन होगा या स्क्रीन टू स्क्रीन होगा, तो इन्होंने वो भी क्लियरली मेंशन किया है कि टेस्ट विल बी कंडक्ट ऑन स्क्रीन टू स्क्रीन बेसिस। ऑनलाइन इसकी स्किल टेस्ट होगी, ऑनलाइन ही मैटर होगा, कोई इसमें हार्ड कॉपी नहीं मिलेगी। ऊपर आपको मैटर मिलेगा ऑनलाइन ही, सॉफ्टवेयर और नीचे आपको इसका टाइप करना होगा। टाइप में आप बैक स्पेस भी यूज़ कर सकते हैं, बैकवर्ड पे जाके उसको ठीक भी कर सकते हैं। और इसमें आपको जो आपका वर्ड गलत हो गया जो आपका वर्ड गलत हो गया उसमें आपको ब्लू या रेड कलर का मार्क भी दिखाई देगा कि ये वर्ड गलत हो चुका है, तो आप बैक स्पेस यूज़ करके उसको ठीक भी कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसके शेड्यूल के बारे में पूछा था जूनियर असिस्टेंट के स्किल टेस्ट के लिए। तो उन्होंने मेंशन किया है कि रिक्रूटमेंट अंडर प्रोसेस है, रिजल्ट अभी इसका आया नहीं है, वो भी प्रोसेस में है, उसके बाद ही कोई डिसीजन लिया जाएगा। और इसके एग्जाम्पल के बारे में वो भी इन्होंने मेंशन किया है, वो भी देखेंगे। और इसके रीजन वाइज वैकेंसी जैसे दिल्ली, चंडीगढ़, भोपाल और एटसेट्रा जो भी जितने भी इसके जोनल थे उसमें पूछी थी। इन्होंने मेंशन किया है कि कहीं पे भी पोस्ट कर सकते हैं, कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है कि दिल्ली में ही पोस्टिंग मिलेगी। सेंट्रल वैकेंसी है तो कहीं पे भी पोस्टिंग दे सकते हैं। और इसके हमने वेंडर के बारे में पूछा था जो कि अगर ऑनलाइन होता है तो कौन कंडक्ट करवाएगा, तो इन्होंने बताया नहीं है, बट मोस्ट प्रोबेबली इसका ऑनलाइन स्किल टेस्ट TCS कंपनी लेगी जिसने इसका एग्ज़ाम भी लिया है। अब इसके हम स्कीम ऑफ टाइपिंग टेस्ट देख लेते हैं। कीज़ में इसको डिफ़ाइन किया गया है कि क्या क्या मेन की है, कैसे इसकी स्पीड काउंट होगी और क्या क्या एक्सक्लूड और इंक्लूड होगा और कैसे इसकी एक्यूरेसी निकाली जाएगी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ग्रोस की स्ट्रोक क्या होता है। ग्रोस की स्ट्रोक होता है आपने टेस्ट लिखा वर्ड और उसके बाद स्पेस दबाया, तो ये 4 वर्ड का तो टेस्ट हो गया, 4 की का, और एक की होगी स्पेस, तो टोटल 5 की होगी। तो यही की स्ट्रोक होती हैं। पर इन्होंने मेंशन किया है कि इस की स्ट्रोक में बैक स्पेस काउंट नहीं होगा। बैक स्पेस मतलब टेस्ट डबल टी आपसे गलती में लग गई, जल्दी जल्दी में आपने बैक जाके टी को हटा दिया, ठीक कर दिया, तो आप जो बैक स्पेस से गए तो वो बैक स्पेस काउंट नहीं होगा। और जो आपने टी गलत लिखा
वो भी काउंट नहीं होगा क्योंकि वो कट गया। तो इससे ग्रोस की स्ट्रोक निकल जाएगी जो कि बैक स्पेस एक्सक्लूड करके होगी। और इसमें स्पेस भी का भी क्लियरली मेंशन किया नहीं है कि काउंट होगा या नहीं होगा। स्पेस और बैक स्पेस डिफरेंट है। बैक स्पेस में आप बैक करते हैं वर्ड को ठीक करने के लिए, स्पेस में आप दो वर्ड के बीच में स्पेस देते हैं। तो उस स्पेस के बारे में अभी मेंशन किया नहीं है कि ऐड होगा या नहीं होगा नेट स्पीड में। तो पर बट मोस्ट प्रोबेबली TCS कंडक्ट करवा रही है इसका एग्ज़ाम, तो वर्ड बेसिस पे होगा इसका, स्पेस भी इसमें काउंट नहीं होगा ना बैक स्पेस। तो इसके अब हम देख लेते हैं कि स्पीड और एक्यूरेसी को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। इसमें सबसे पहले पॉइंट में ग्रोस वर्ड। ग्रोस वर्ड मतलब करेक्ट वर्ड और इनकरेक्ट वर्ड। अगर आपने टेस्ट भी लिखा और नेक्स्ट लाइन में दोबारा टेस्ट आ गया तो आपने डबल टी दबा दिया तो दोनों वर्ड ही काउंट होंगे, ये टेस्ट भी और वो टेस्ट भी, क्योंकि करेक्ट और इनकरेक्ट दोनों ग्रोस वर्ड में काउंट होते हैं। ग्रोस वर्ड पर मिनट मतलब अपॉन में मिनट कर देंगे तो ग्रोस वर्ड पर मिनट आ जाएगी। उसके बाद इन्होंने थर्ड पॉइंट में मेंशन किया है नेट वर्ड, जो कि हर टाइपिंग टेस्ट में मेन नेट वर्ड ही होता है। नेट वर्ड ही नेट स्पीड होती है और नेट स्पीड से ही क्वालिफाइंग होता है टेस्ट। तो मेन तो यही है। इसमें क्या होता है कि ओनली करेक्ट वर्ड, जो आपने टेस्ट को सिर्फ टेस्ट ही लिखा, कोई आपने एक्स्ट्रा वर्ड नहीं जोड़ा, तो ये करेक्ट वर्ड हो गया। तो करेक्ट वर्ड ही इसमें काउंट होते हैं। और इसका मिनट पर वर्ड में निकालने के लिए अपॉन में मिनट कर देंगे, नेट वर्ड पर मिनट आ जाएगी। एक्यूरेसी के लिए नेट वर्ड पर मिनट जो कि करेक्ट वर्ड है, और ग्रोस वर्ड जो कि करेक्ट और इनकरेक्ट है, इनटू में 100 कर देंगे, एक्यूरेसी आ जाएगी। और सेम सिनेरियो TCS ने एक एग्ज़ाम लिया था 30,000 कोर्ट का JJ, सेम कंपनी थी, सेम इसके रूल थे, सेम ऐसे ही। और उसका एग्ज़ाम जनवरी मंथ में हुआ था 2020 में ही। तो उसमें 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी थी। बट एक्चुअली जो कैंडिडेट 50+ एग्ज़ाम में परफॉर्म कर पाया था सिर्फ वही क्वालिफाई हुआ था। 44, 45 वो भी क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। तो हम की स्ट्रोक देख लेते हैं 40 में कितनी होनी थी। 40 × 5 वर्ड का एक स्टैंडर्ड वर्ड बन जाता है, 5 वर्ड में मानते हैं इसको, फिर इनटू में 10 मिनट होते हैं। तो 2000 की स्ट्रोक आएंगी 10 मिनट में। पर एक्चुअली में जो 50 × 5 × 10 यानी कि 2500+ की स्ट्रोक जिसने उस एग्ज़ाम में टाइप किए थे सिर्फ वही क्वालिफाई कर पाया था, क्योंकि इसमें स्पेस और बैक स्पेस काउंट नहीं हुआ था। सेम सिनेरियो CBSE के साथ होने की पूरी उम्मीद है। तो आप अपना इसमें अगर 35 की मांगी गई है तो आप +10 लेके चलें 45। अगर स्पेस काउंट होता है तो यही स्पीड 1750 की स्ट्रोक हो जाएंगे अगर स्पेस काउंट होता है। अगर स्पेस काउंट नहीं हुआ तो 2300+ की स्ट्रोक ही मारने पड़ेंगे क्वालिफाई के लिए, जो कि एक हार्ड टास्क है। तो आप इसको एक माइंड में रख के चलिए कि 23 की स्ट्रोक की प्रैक्टिस करें। ये सेम सिनेरियो इसी के साथ होने वाला है। तो आप देख सकते हैं ऐसे इसकी एक्यूरेसी होगी। तो अपना 2300 की स्ट्रोक प्लस की प्रैक्टिस करें। ऑनलाइन ही होगा बेस्ट। इसके लिए टाइपिंग मास्टर या JP ट्यूटर वो भी कर सकते हैं आप। और इसका TCS इंटरफेस जिसमें आपको एक मॉक लिंक जैसे TCS प्रोवाइड करता है उसी तरह एक मॉक लिंक
स्किल टेस्ट का भी प्रोवाइड करता है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके उस टेस्ट को देख सकते हैं। सेम उसी सॉफ्टवेयर से होगा, तो आप टाइप करके भी देख सकते हैं। उसमें 10 मिनट का टेस्ट भी होगा, आप देख सकते हैं। इसके टाइपिंग टेस्ट में फर्स्ट 5 मिनट प्रैक्टिस टेस्ट मिलेंगे, जिसमें आपको कीबोर्ड को चेक करना होगा कि कोई की ख़राब नहीं है, कीबोर्ड सही चल रहा है। वो 5 मिनट टेस्टिंग के मिलेंगे। उसके बाद एग्जैक्ट 10 मिनट का टेस्ट होगा, वो मेन टेस्ट होगा, उसी में स्पीड होगी। उसके जस्ट बाद आपको ग्रॉस वर्ड पर मिनट टाइपिंग टेस्ट ओवर होने के बाद दिखा देगा कितने आपने किए हैं। उसी से आपको पता लग जाएगा क्वालिफाई कर रहे हो या नहीं। तो आप 2300 प्लस ही देख के चलें। तो ये इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको कोई इसके रिगार्डिंग क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी किसी लेटेस्ट वीडियो में। थैंक यू।